सलाम रहमतुल्लाह। ये वो फर्स्ट जो सबसे पहले हमने आलू लगाए थे, ये वो वाले आलूओं में से जो एक सीड चला था वो है। तो अभी ये तकरीबन इट्स डाइंग बैक। ये इसके पत्ते जो हैं वो सूख रहे हैं, दो कुछ ग्रीन भी है, लेकिन आपको दिखाई दे रहा है कि ये पत्ते सूख रहे हैं। प्रॉबेबली इट्स द राइट टाइम टू हार्वेस्ट। बिस्मिल्लाह। ये वो हमने सिर्फ इसके ऊपर मल्च डाली थी गत्ता रख के, और फिर लेटर डाउन द रोड हमने इस पर थोड़ी सी कंपोस्ट भी ऐड की थी ऊपर ऊपर। और वो उस वक्त की थी जब यहाँ से पीछे से किसी जानवर ने इसको स्क्रैच किया था, और इसमें से 3 आलू हमारे ज़ाया हुए थे उस वक्त। इसको निकाल के देखते हैं जी। बिस्मिल्लाह। नथिंग विद दिस। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। ये पौधा चला बहुत लेट था। मैं तो तकरीबन गिव अप कर चुका था। ओ हो। और कहाँ पे जाके वो एक इसकी जा रही थी जड़, वहाँ पे वो तोड़ी मैंने, तो मैंने कहा इधर भी देख लूँ। अल्हम्दुलिल्लाह। वो पहले वाला इतना बड़ा निकला है कि उसको बीट करना मुश्किल हो जाएगा, वरना पहले छोटे छोटे निकले फिर बड़ा निकला है तो सरप्राइज हो जाता है। वो दूर था तो मैं समझ रहा था कि छोटा ही होगा कोई, पहले उसको पकड़ते हैं। So this is it, अल्हम्दुलिल्लाह। थोड़ा दूर तक और चेक कर लेना चाहिए। हाँ जी, वो मैं हाथ मार रहा हूँ। ये तो काफ़ी फैला हुआ पौधा। ये तो पीछे जिंजर है हमारा जो हमने छोड़ा हुआ है। ये काफ़ी दूर दूर तक है। मरी तो तार के अच्छी तरह देख लेना चाहिए। लेकिन जो कुछ भी है ऊपर ऊपर ही था। अगर इससे भी पीछे हुआ तो मल्च उतारने से हमें उसका अंदाज़ा हो जाएगा। ये वो ओरिजिनल कार्डबोर्ड जो हमने इसके ऊपर डाला था। बाकी आप देखें सारा गल गया हुआ है, बस साइडों में थोड़ा थोड़ा रह गया। ठीक है जी। सो दिस इज़ इट। लेकिन ये तो छोटे छोटे इसके साथ और रहते ही बनते हुए हर वक्त, जब तक ये पौधा बिल्कुल मर नहीं जाता। वो कैरी ऑन मेकिंग द सीड्स, ट्यूबर्स। बट दिस इज़ इट, अल्हम्दुलिल्लाह। आई एम क्वाइट हैप्पी विद इट। 3 वो जो ज़ाया हुए हैं वो भी इसके साथ ऐड होते तो इट वुड हैव बीन लवली। अल्हम्दुलिल्लाह। लेट्स गो एंड वॉश देम, देन वी वेट देम। ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨੂੰ ਰੱਖਿਆ। मैं देखना सिर्फ ਆਹ ਵੇਖੋ ਭਾ, ਅੱਧਾ ਕਿਲੋ ਤੋਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਘੱਟ। 465 ग्राम। 465 ग्राम घट है। ये बीज रख लीजिए फिर। थोड़ा जिहा घੱਟ है, ਅੱਧਾ ਕਿਲੋ ਤੋਂ। ये बीज रख लेने ਵੱਡੇ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਖਾ ਲਾਂਗੇ 3 किलो तो नहीं होगा। ये भाਵੇਂ 2 किलो ही नहीं, 2 किलो तो घट है। 2 किलो तो पा ही घड़े होने ने। नहीं, 1.25 किलो। 100 3 आलू ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਗਏ ਕੱਢੇ ਸਨ ना पहले। इसका टोटल वेट अभी हुआ जी 1.36। 1 किलो 360 ग्राम।
तो माशाल्लाह विच इज़ क्वाइट गुड। अगर वो 3 आलू जो हमारे पहले हमने हार्वेस्ट के लिए थे इसमें डाल दिए जाएँ तो तकरीबन ये 1.5 किलो हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह विच इज़ नॉट बैड फ्रॉम वन प्लांट। Alhamdulillah, so this is how they ended up on our plate the same evening. Very tasty mashed potatoes.